हाजमे की हर तरह की परेशानी से दूर हो जाएगी। पेट के अंदर अफारापन होना, खाना हज़म ना होना, या इसी तरह से भूख ना लगना, या पेट बहुत ज़्यादा टाइट होना, या बैतुल खला खुलकर ना आना, तो ये इस तरह की बीमारियों के लिए, इस तरह की परेशानियों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इससे हर तरह का बुखार जड़ से ख़त्म हो जाता है। अगर हम बाबूना को सुखाकर इसको मिक्सी वगैरह में अच्छी तरह से पीस लें और पीसने के बाद इसको हम ज़ख्मों पर लगाएं तो इससे ज़ख्म बहुत जल्दी ठीक हो जाते हैं और ज़ख्मों के जो जरासीम और कीटाणु होते हैं वो फैलते नहीं हैं। ये इसका बहुत बड़ा फ़ायदा है।